श्री मामा टेक सोल्यूशन आप सबका स्वागत है दोस्तों। आज बात करने वाले हैं टेलीफोन जैक पे। टेलीफोन जैक कहाँ पे यूज होता है और इसमें कौन सी मॉड्यूल थर्ड पार्टी इंटीग्रेट के लिए लगता है। ठीक है, टेलीफोन जैक अपना एक फायर अलार्म सिस्टम का एक पार्ट है। ठीक है, थर्ड पार्टी का। इसकी वीडियो मैं आपको सेपरेट में बना कर डाल दूँगा और इसमें थर्ड पार्टी इंटीग्रेट के लिए अपना कंट्रोल मॉड्यूल यूज किया जाता है थर्ड पार्टी इंटीग्रेशन के लिए। ठीक है, आउटपुट का। ठीक है, तो जो भी इसका मैं वीडियो है, मैं इसका अलग से सेपरेट मैं वीडियो आपको टेलीफोन जैक के ऊपर बना के डाल दूंगा। आप मेरे चैनल ऐसे ही टेक्निकल वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को फॉलो करें।